Hello students, now in this video I'm going to discuss the remaining portion of your chapter sound. So we have discussed up till now up to the forced vibration. So again I would like to revise few things. So first I will talk about free and natural vibrations. So free vibrations means if an object is vibrating at its own frequency, then these are called free or natural vibrations. Example, suppose you have a swing is tarah hai and you have displaced, maine isko yahan pe le jaake fir I have left it. So this swing will start oscillating or start vibrating like this. So these vibrations or these vibrations or these oscillations are called free or natural vibrations. Now problem with these vibrations is that the amplitude of these vibrations decreases continuously just because the presence of the air. So agar jo main is vibration ko yahan banaunga to it will be something like this. This is your time and this is your amplitude. So you can see that when time initially amplitude is higher, after some time amplitude is decreased and it keeps on decreasing till it becomes zero. So this actually happens just because of the resistance caused by the air or medium around us. Now this decrease in the amplitude is called damping. This decrease in the amplitude is called damping. So free or natural vibrations, once created, they will diminish after some time. Now our next topic is forced vibrations. So forced vibration mein kya hota hai? Now suppose again we consider the same example of swing. I have taken this swing up to this point and after that I left, so it will go in this direction and it will come back here. Now if I am keep applying the force, jaise hi yahan pe wapas aaya fir se maine usko push kar diya, so it will go again and come back. So this process will continue till the infinite. So ये जो जहाँ पे मैं फोर्स लगा रहा था, अगर जो ये फोर्स कंटिन्यूसली उसे मिलता रहता है, सो विच मीन्स दीज वाइब्रेशंस कैन लास्ट फॉर इन्फेनाइट और टिल इन्फेनाइट. सो दीज आर कॉल्ड फोर्स्ड वाइब्रेशंस. दीज आर कॉल्ड फोर्स्ड वाइब्रेशंस. नाउ ये जो हमारा फोर्स होता है उसको हम लोग बोलते हैं ड्राइविंग फोर्स. दैट फोर्स इज कॉल्ड एज ड्राइविंग फोर्स. सो when some natural vibrations are taking place and there is a driving force which is acting on the vibrations, so these vibrations will last for the infinite time. So these vibration will become forced vibration. Acha ye jo hamara vibrations hote hain unko hum force bolte hain ya driven oscillations bolte hain. Inke do naam hai, force aur driven oscillations. Now there are many examples of forced or driven vibrations by the guitar, vibrations produced on a swing. So these are the examples of forced vibration. Now we will discuss some differences between forced and free vibrations. So your first difference is occurs when a mechanical system is set off with an initial input and then allowed to vibrate freely. And ये forced vibration हमारे क्या होते हैं, जब external force हमारा periodically apply होता रहता है, then these are called as forced vibrations. So this is the first difference. मतलब यहाँ पे जो force है हमारा, एक बार हमने force लगा दिया, after that we will remove the force and यहाँ पे हमारा force continuous रहता है. Now second difference is that due to frictional resistance offered by the surroundings, these vibrations get damped. Okay, so since once these vibrations start taking place, so the amplitude of these vibrations decreases just because of presence of atmosphere or say resistance. These do not get damped. Frequency depends on the natural
ओके द फ्रीक्वेंसी डिपेंड्स अपॉन द नेचर ऑफ द सिस्टम, फ्रीक्वेंसी डिपेंड अपॉन द एक्सटर्नल अप्लाइड फोर्स. नाउ नेक्स्ट इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन इज कॉन्स्टेंट फॉर अ गिवन सिस्टम, इट डिपेंड्स ऑन द एक्सटर्नल फोर्स. सो दिस इज दीज आर सम डिफरेंसेज बिटवीन फ्री एंड फोर्स्ड वाइब्रेशंस. नाउ आई विल कम टू अ न्यू इंटायरली न्यू टॉपिक दैट इज रेजोनेंस. सो रेजोनेंस में हमारा क्या होता है, सपोज यू हैव अ स्विंग एंड वो कुछ अपनी यू नो नेचुरल फ्रीक्वेंसी से वाइब्रेट कर रहा है, नेचुरल फ्रीक्वेंसी से 5 हर्ट्ज़ है. सो दिस स्विंग इज यू नो वाइब्रेटिंग विद इट्स नेचुरल फ्रीक्वेंसी. ना यहाँ पे हमने एक पीरियोडिक फोर्स लगा दिया और से यू नो ड्राइविंग फोर्स लगा दिया एंड उसकी फ्रीक्वेंसी भी 5 हर्ट्ज़ रहती है, विच मीन्स जिस टाइम सपोज मतलब जिस टाइम पे ये हमारा सब जिस टाइम पे ये स्विंग हमारा इस जगह पे आएगा उस टाइम पे ड्राइविंग फोर्स इस पे एक्ट करेगा. सो विच मीन्स द स्विंग द फ्रीक्वेंसी ऑफ द यू नो दिस पर्टिकुलर स्विंग एंड द फ्रीक्वेंसी ऑफ द पीरियोडिक फोर्स इज सेम. सो इन दिस केस दिस एम्पलीट्यूड विल गेट इंक्रीज्ड कंटिन्यूसली. सो रेजोनेंस में क्या होता है, एम्पलीट्यूड हमारा कंटिन्यूसली इंक्रीज होता रहता है and after some time they will become extremely large. So this is known as resonance. Again मैं पूरा फिर से एक बार रिपीट कर देता हूँ. पहले हमने फ्री वाइब्रेशंस और नेचुरल वाइब्रेशंस पढ़े तो उसमें एम्पलीट्यूड हमारा डिक्रीज हो रहा था. देन वी कम टू अ न्यू टॉपिक दैट वॉज फोर्स्ड वाइब्रेशन, उसमें हमने पीरियोडिक फोर्स लगाया था जिससे कि एम्पलीट्यूड उसका डिक्रीज नहीं हो रहा था. दीज वर योर फ्री वाइब्रेशंस. सो something like this, you can see that amplitude decreasing. These were your forced vibration. You can see that amplitude is same. Now we come across a new topic that is resonance. So resonance में क्या होता है, again मैं पूरा figure draw कर रहा हूँ. ये हमारा एक swing था and इसकी frequency मैंने 5 hertz assume करी थी. So 5 hertz से ये हमारा ऐसे vibrate कर रहा था. यहाँ पर हमने जो force लगाया, driving force जो लगाया, उसकी frequency भी मैंने 5 hertz रख दी. So which means अब दोनों की फ्रीक्वेंसी हमारी मैच हो रही है. तो ड्यू टू दिस द एम्पलीट्यूड ऑफ दिस स्विंग आर गेटिंग लार्जर एंड आफ्टर सम टाइम दे विल बिकम एक्सट्रीमली लार्ज. सो दिस इज वॉट इज नोन एज रेजोनेंस. सो नाउ वी विल डिस्कस सम डिफरेंसेस बिटवीन फोर्स्ड वाइब्रेशन एंड रेजोनेंट वाइब्रेशन. सो वाइब्रेशंस ऑफ अ बॉडी विद द फ्रीक्वेंसी ऑफ द एक्सटर्नल पीरियोडिक फोर्स which is different from the natural frequency of the body. अब यहाँ पर देखते हैं vibration of body with the frequency of the external force which is same as the natural frequency of the body. मतलब difference दोनों में सिर्फ एक है. forced में हमारा क्या है, जो force है उसकी direct उसकी frequency and जो हमारे vibrations हैं उसकी natural frequency same नहीं हो रही है. and यहाँ पर हमने force and जो object थी उसकी natural frequency को same कर दिया है. amplitude of vibrations are small, extremely large. Vibrations of the body not in the phase with the external periodic force. Okay. So यहाँ पर basically ये कहने का मतलब है कि जो vibrations हमारे हो रहे हैं वो उसकी frequency और external force की frequency match नहीं कर रही है. यहाँ पर वो frequency matching होती है. Transfer of energy is not maximum and यहाँ पर maximum transfer of energy takes place. So now now we will discuss some examples of the resonance. So I think one of the most basic example of the resonance is radio and TV reception. So radio and TV reception, this is the example we are going to discuss. So आप जानते हैं आपका सपोज रेडियो का है हमारा है एंड रेडियो में हमारा एक एंटीना लगा होता है. सो दिस इज़ योर एंटीना एंड हमारे ये एंटीना हमारे एटमॉस्फेयर से कनेक्ट होता है. एटमॉस्फेयर में हमारे बहुत सारे चैनल्स होते हैं. यू हैव यू नो कई सारे चैनल्स होते हैं, जैसे 91.1 मेगाहर्ट्ज़ फ्रीक्वेंसी का कोई चैनल है, 100.7 फ्रीक्वेंसी का कोई चैनल. ये सारे के सारे चैनल ये फ्रीक्वेंसी मतलब हमारे एटमॉस्फेयर में रहती हैं. नाउ आप क्या करते हैं, वहाँ पे जो रेडियो आपका होता है उसमें दो होती हैं ये हमारी बटन्स, एक हमारा वॉल्यूम वाला होता है, दूसरा उसमें ट्यूनर लिखा होता है. सो ट्यूनर बेसिकली क्या करता है, ट्यूनर में जो ट्यूनर का जो स्केल बना होता है उसमें आपने देखा होगा, सपोज आप जब उसको रोटेट कराते हैं तो वो एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे जाके सेट होता है. सपोज यू
जो हमारा रेडियो है उसकी फ्रीक्वेंसी आपने 100.7 मेगाहर्ट्ज कर दी. सो एज सुन एज यू चेंज योर फ्रीक्वेंसी टू 100.7 मेगाहर्ट्ज, ये जो 100.7 मेगाहर्ट्ज जो फ्रीक्वेंसी हमारी बाहर थी वो आपके रेडियो के एंटीने से आती हुई एंड फाइनली स्पीकर से आपको सुनाई देने लगती. सो दिस इज़ वॉट इज़ कॉल्ड रेजोनेंस. मतलब आपने जैसे ही रेडियो की फ्रीक्वेंसी एंड जो बाहर हमारी फ्रीक्वेंसी 100.7 थी, जैसे ही मैच हुई तुरंत ये 100.7 फ्रीक्वेंसी में जो भी एनर्जी थी वो आपके रेडियो में ट्रांसफ़र हो गई. सिमिलरली वी कैन नाउ सिमिलरली सपोज सम सोल्जर्स आर क्रॉसिंग द ब्रिज. दिस इज़ योर ब्रिज बिटवीन टू हिल्स, यहाँ पे हमारा ब्रिज है. नाउ सो यू नो मेनी सोल्जर्स आर देयर विच इज़ क्रॉसिंग विच आर क्रॉसिंग द ब्रिज हु आर क्रॉसिंग द ब्रिज. सो जब ब्रिज से क्रॉस कर रहे होंगे तो दे विल अप्लाई अ फोर्स बाई देयर फीट्स. वो बेसिकली पैरों से अपना एक फोर्स अप्लाई करेंगे इस ब्रिज पे. सो दिस सपोज दिस इज़ योर फर्स्ट सोल्जर विच इज़ पासिंग. सो उसने ब्रिज पे कुछ फोर्स अप्लाई करा जिससे इसमें रेजोनेंस होने सॉरी वाइब्रेशंस होने शुरू हो गए. नाउ सिंस ही इज़ गोइंग यू नो ऑन, नाउ सेकेंड सोल्जर्स कम, सेकेंड सोल्जर ऑल्सो कम, दूसरा सोल्जर भी हमारा आएगा. सो दिस इज़ वॉट हैपन, यहाँ पे कई सारे सोल्जर्स हैं जो इसको क्रॉस करें. जब पहला सोल्जर हमारा आएगा उसने फीट से कुछ यहाँ पे फोर्स लगाया. सो फोर्स लगने से क्या हुआ, इसमें थोड़े से वाइब्रेशन स्टार्ट हो गए. सेकेंड सोल्जर आया, उसने भी उसकी फीट मतलब उसके पैर रखने की फ्रीक्वेंसी, ये हमारा फर्स्ट है. सो फर्स्ट हमारा यहाँ आ जाएगा, नाउ सेकेंड विल कम हियर. सो अगर जो इन दोनों के इसके जो फर्स्ट सेकेंड सोल्जर है उसके पैर रखने की फ्रीक्वेंसी एंड फर्स्ट सोल्जर के पैर रखने की फ्रीक्वेंसी सेम है, सो विच मीन्स जो हमने फोर्स लगाया था दैट इज़ ड्राइविंग फोर्स, वो ड्राइविंग फोर्स हमारा सेम है. सो इसके वाइब्रेशंस और ज़्यादा बढ़ जाएंगे. नाउ सपोज थर्ड सोल्जर केम एंड इट हैज़ ऑल्सो द फ्रीक्वें ही हैज़ ऑल्सो द फ्रीक्वेंसी सेम एज द फर्स्ट टू. सो इसका मतलब है ये जो ड्राइविंग फोर्स की फ्रीक्वेंसी और ये जो वाइब्रेशंस की फ्रीक्वेंसी है हमारी मैच हो रही है. सो इसका वॉल्यूम हमारा सॉरी इसके जो एम्पलीट्यूड्स हैं, ये जो हमारा ब्रिज है ना, इसके एम्पलीट्यूड कंटिन्यूसली इंक्रीज होते जाएंगे. फाइनली इट आफ्टर सम टाइम इट विल ब्रेक बिकॉज देयर आर टू मेनी सोल्जर्स टू पास. सो ये हमारा रेजोनेंस होता है. देयरफॉर सोल्जर्स आर एडवाइज्ड नॉट टू हैव सेम फ्रीक्वेंसी ऑफ यू नो फीट्स. मतलब उनका जो पैर रखने का सीक्वेंस होना चाहिए वो अलग अलग होना चाहिए. जब एक पैर रख रहा है तो दूसरा पैर अपना लिफ्ट कर रहा है, बिकॉज सारे एक साथ रखेंगे और सारे एक साथ उठाएंगे तो प्रॉब्लम ये होगी कि इसके वाइब्रेशंस बढ़ जाएंगे जस्ट बिकॉज ऑफ रेजोनेंस एंड ड्यू टू दिस दिस ब्रिज कैन ब्रेक. सो दीज आर टू एग्जाम्पल आई हैव डिस्कस्ड फ्रॉम योर बुक. नाउ यू कैन रीड अदर एग्जाम्पल्स ऑल्सो. सो नाउ वी कम टू अ न्यू टॉपिक दैट इज इंटेंसिटी एंड लाउडनेस ऑफ अ साउंड. सो intensity and loudness. So intensity की जो definition आपकी book में दी हुई है, it is defined as the amount of energy passing per unit area per unit time, which means अगर जो energy को हम area और time से divide कर दें तो जो resulting quantity होगी उसको हम लोग क्या बोल देंगे, intensity, it is represented by capital I. I hope things are clear. One more thing which I have missed, ये जो energy हमारी pass होनी चाहिए वो perpendicular to the area होना चाहिए. मतलब suppose ये आपका कोई एक medium है, उसका वो कुछ ऐसे है. सो जो एनर्जी हमारी पास होनी चाहिए वो ऐसे होना चाहिए, मतलब इस यू नो एरिया के परपेंडिकुलर पास होना चाहिए. सो नाउ अगेन फिर से मैं इंटेंसिटी का जो उन्होंने बताया डेफिनेशन के अकॉर्डिंग, अमाउंट ऑफ एनर्जी पासिंग पर यूनिट एरिया पर यूनिट टाइम. सो दिस इज हाउ इंटेंसिटी कैन बी रिटन एज. नाउ यू हैव एनर्जी अपॉन टाइम. सो एनर्जी अपॉन टाइम, एनर्जी सिंस एनर्जी इज इक्वल्स टू वर्क यू हैव लर्न इन द अर्लियर चैप्टर्स. सो इसको हम डब्ल्यू अपॉन टी कर सकते हैं एंड डब्ल्यू अपॉन टी क्या होता है, पावर. सो इंटेंसिटी का फॉर्मूला क्या आ गया, पावर अपॉन एरिया. सो दिस इज हाउ यू कैन कैलकुलेट द इंटेंसिटी.
intensity basically depends upon many factors other than area. Now, the formula for the intensity, or I would like intensity of a sound wave in air is proportional to the square of the amplitude. So intensity is proportional to the square of the amplitude, square of the frequency. Intensity is also proportional to the square of the frequency, and density of air I is proportional to the density of air rho. So jab in tino equation ko milayenge, so I is proportional to a square f square rho. Now when we remove this proportionality, we will get I is equals to 2 pi square f square a square rho into v. So this 2 pi square into v is a constant. So this is what is the formula for the intensity, which is given in your book. Now since intensity can be also given as power upon area, these two formulas, you have two formulae, you can calculate the intensity with the help of both these formulae. Now power upon area, so power ka unit hamara watt hota hai and area ka unit hota hai meter square. So hamara ek unit kya aa jayega, watt per meter square. Isi ka second jo unit hai, humne thoda sa isko change karke kya naam diya hai, decibel. सो वॉट पर मीटर स्क्वायर एंड सेकेंड यूनिट हमारी क्या हो गई, डेसीबल. दीज आर द टू यूनिट्स यूज टू मेजर द इंटेंसिटी. नाउ आवर नेक्स्ट टर्म इज विच वी हैव टू कवर इज लाउडनेस. सो लाउडनेस हमारा क्या होता है, लाउडनेस डिग्री ऑफ सेंसेशन caused by degree of sensation caused by a sound. Now we will discuss how to relate in dB to watt per meter square or watt per meter square to dB. Now first, 10 to the power minus 12 watt per meter square. This intensity is level, this intensity level is considered as zero level of intensity. Because इस level पे कोई भी human being किसी भी sound को proper सुन सकता है, मतलब he or she does not have any problem. Okay, so this is your zero intensity level, so it is represented by I naught. Now हम क्या करेंगे कि dB मतलब जो हमारे intensity levels हैं उसको इस चीज़ से compare करके लिखेंगे. Rather than writing the exact value, we would compare all the intensity level to this level, and then finally the result will come in the decibel. So let's see how it happens. So now your intensity in dB is given by a formula, 10 log base 10 rahega hamara I upon I naught. So this is how your intensity is dB is related by the intensity in watt per meter square. Again remember one thing, that intensity जो हम dB में calculate करते हैं वो हमारा original intensity नहीं, okay, वो comparison होता है with the level of zero intensity. Be quite clear about this point, that ये जो हम dB में calculate कर रहे हैं वो हमारी relative value है, वो actual value नहीं है. But by comparing we get good results, so we are just, rather than calculating the exact value, we are focusing on the relative values. So now suppose आपके पास कोई sound है, उसका level 10 to the power 8 watt per meter square है. So let's see उसकी dB में value क्या होगी. So इसको मैंने यहाँ से हटा दिया, and I की value हमारी कितनी आ जाएगी, 10 to the power minus log base 10 है हमारा,
एंड यहाँ पे आप क्या रख दोगे, 10^-8, एंड यहाँ पे आ जाएगा आपका 10^-12, बिकॉज दिस इज़ योर जीरो इंटेंसिटी लेवल। सो ये -12 जब वो न्यूमिरेटर में जाएगा हमारा, सो इट विल बिकम प्लस, सो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, +4 आ जाएगा। +12 में से 8 चला जाएगा तो +4 बचेगा। नाउ आप लॉग का एक रूल जानते हैं, जो हमारा पावर होता है वो लॉग के पहले आ जाता है। सो जब 4 हमारा पहले आएगा, 10 वहाँ ऑलरेडी है, सो इट विल बिकम 40 log 10 base 10। नाउ दिस वैल्यू विल बी इक्वल टू 1, सो यू हैव 40 dB, दैट इज़ वॉट योर इंटेंसिटी इज़। सो अगर जो साउंड हमारा 10^-8 W/m² का है, सो उसको dB में हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, 40 dB। सिमिलरली सपोज आपका साउंड का लेवल जो है वो 10^-12 है, सो दिस इज़ योर इंटेंसिटी। नाउ अगेन इंटेंसिटी इज इक्वल्स टू 10 log base 10 हमारा रहेगा, 10^-12, एंड नीचे भी हमारा 10^-12, सो बोथ विल बी कैंसल्ड, 1 आ जाएगा। लॉग 1 की वैल्यू ऑलवेज 0, सो आई इज 0। सो दिस इज हाउ यू कैन कन्वर्ट एनी गिवन वैल्यू इन वॉट पर मीटर स्क्वायर इंटू डेसीबल और वाइस वर्सा। सो आई होप थिंग्स आर क्लियर। सो नाउ सपोज आपको दिया हुआ है कि 140 dB, यू हैव 140 dB ऑफ फ्रीक्वेंसी, ओ सॉरी यू नो लाउड इंटेंसिटी, एंड मैंने पूछा कि यू हैव टू कन्वर्ट दिस इंटू यू नो वॉट पर मीटर स्क्वायर। सो आई विल अगेन यूज द फॉर्मूला। फॉर्मूला हमारे पास क्या है, 10 log I/I0, यहाँ पे बेस्ड याद रखिएगा 10 है, एंड ये हमारा कितना आ रहा है, 140। सो जो पहला स्टेप होगा हमारा, ये 0 0 मैं कैंसिल कर दूंगा, ओके सॉरी दिस 0 इज़ एक्चुअली एलिमिनेटेड, सो दिस 0 यहाँ का 0 विल बी कैंसल्ड बाय दिस 0। सो अब हमारा जो एक्सप्रेशन बच के आएगा वो आएगा 14 log 10 I/I0। नाउ अब हम इसका एंटी लॉग लेंगे। सो एंटी लॉग लेने का मतलब ये है, ये जो पावर यहाँ पे होती है उसकी पावर में आप इस 14 को रख देंगे, सो 10 की पावर कितनी आ जाएगी, 14 एंड I/I0, ये हमारा एंटी लॉग लेने का प्रोसेस होता है। अगेन जितना भी हमारा यहाँ पे बेस हो, सपोज बेस यहाँ पे 2 होता, सो मैं क्या लिखता, 2^14 इज इक्वल्स टू I/I0। सो सिमिलरली यहाँ पे अगर जो पावर बेस हमारा 10 रहेगा, सो विल 10 की पावर यहाँ पे जो भी नंबर होता है उसको लिख देते हैं, सो 10^14 इज इक्वल्स टू I/I0। नाउ क्या करना है आपको, I इज इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, I इज इक्वल्स टू 10^14 इंटू यू हैव 10^-12, क्योंकि I0 की वैल्यू यही होती, सो यू हैव 10^2 वॉट पर मीटर स्क्वायर, 100 W/m² सो दिस इज हाउ यू कैन कन्वर्ट dB इंटू यू नो वॉट पर मीटर स्क्वायर एंड वॉट पर मीटर स्क्वायर इंटू dB।